एक बड़ी अच्छी लाइन है कि समाज जिसको गाली दे उसको कभी गाली मत देना, सब तो दे ही रहे उसको गाली, और जिसको तुम गाली दे रहे हो समाज गाली नहीं दे रहा, कृपया अपने ऊपर थोड़ा सा देख लेना, कंसंट्रेट करके कि मैं ही क्यों गाली दे रहा हूँ।